शब्दों को बड़े ध्यान से बनाया गया है उनकी साउंड के हिसाब से। उसको डकार क्यों बोला? क्योंकि किसी दिन किसी ने डकार। इंग्लिश करो यूज, आई डोंट माइंड, बट यू शुड बी अ इंग्लिश पर्सन टू ना। यू कैन से यू स्नीज्ड, बट देन स्नीज की लिमिटेशन आचू। गॉड ब्लेस मी। अच्छा ये तुमने छीका है, इसका स्वरी वो है छी। समझ रहे हो? हिंदी शब्द नहीं उस तरीके से है। अब इसको तुम नहीं बोल सकते कि अच्छी सॉरी आई स्नीज। तुम्हारे आसपास के दो के ऊपर आ गए हैं। हाँ भाई, लेट्स गो। जो अप्रूव्ड है ना ये वाला भी। बैंगलोर की जनता की दिक्कत है, हर बात पे हंसती है। दिल्ली में जाके चुटकुलों की औकात पता लगती है।